So yesterday we started with the work energy, heat energy and work energy. For the work energy, there are two types of these work energy, that is electrical work and the mechanical work. Okay. So we were doing the mechanical work, that is also known as pressure volume work. Where we increase or decrease the pressure and corresponding the volume of the substance, it increases or decreases. Okay. Now for the pressure volume work, out of solid, liquid and gas, what do you think will mostly undergo this pressure volume work? Kaun si cheeze jo hai wo zyada undergo karengi, jinka zyada pressure aur volume ka change hoga, out of solid, liquid and gas? Yes. In the chat box, which substance will undergo? Very good, gas. Okay, so this phenomena is more common in case of gases as compared to solid, liquids and solids and liquids. Okay, so here what I am going to do is, so we are going to do the work done during the expansion. Ki agar hum kisi gas ko expand hone denge to wo kitna kaam karti hai. Okay, how much work is done by that? So for this, I'm going to take a cylinder and the area of cross section of the cylinder, let it be A. Okay, the cylinder is having the area of cross section A. And here I'm going to assume a weightless and frictionless piston using which we will be employing the pressure. Okay. तो प्रेशर अप्लाई करने के लिए हम यहाँ पर क्या यूज कर रहे हैं? एक पिस्टन यूज कर रहे हैं, ओके? एंड उस पिस्टन का अपना कोई वेट नहीं है, दैट इज वेटलेस एंड फ्रिक्शनलेस, दैट वी आर अज्यूमिंग. सो दिस इज द पिस्टन हियर. इसके अंदर हमने सपोज कर लिया अपनी गैस ले ली है, ओके? सो द गैस, इट इज द आइडियल गैस which obeys all the gas laws, that ideal gas we are taking here. Let V amount of gas we have taken, the volume of the gas we have taken is, let it be V. Okay, now what we have to assume here is ki jo aap piston se pressure apply kar rahe ho wo kam hai aur jo gas ka apna internal pressure hai wo zyada hai kyunki humne usko expand hone dena hai gas ko aur gas tabhi expand hogi जब उसका अपना प्रेशर ज्यादा होगा एज कंपेयर टू द प्रेशर ऑफ द पिस्टन दैट यू आर अप्लाइंग. ओके, सो हियर वी आर अज्यूमिंग दैट, जस्ट अ मिनट, दैट द गैस इज हैविंग मोर प्रेशर एज कंपेयर टू द प्रेशर ऑफ द पिस्टन. तो अगर गैस जो है वो पिस्टन के ऊपर प्रेशर अप्लाई करेगी, ओके, सो दैट विल हेल्प द गैस टू गेट एक्सपैंड थ्रू अ सर्टेन डिस्टेंस दैट इज डीएल. तो पिस्टन जो है वो यहां से यहां तक मूव कर गया क्योंकि गैस ने उसके ऊपर प्रेशर एक्सर्ट करके, ओके, इट अलाउ इटसेल्फ टू गेट एक्सपैंड. इज दैट क्लियर? नाउ यू नो प्रेशर इज फोर्स बाय एरिया. ओके, सो वी विल बी कैलकुलेटिंग द फोर्स फ्रॉम हियर, दैट विल बी प्रेशर इनटू एरिया. ऐसे ही होगा. ओके, नाउ वी हैव टू कैलकुलेट द वर्क. ओके, so work is the force into distance. This formula you might be familiar, aapne physics mein ye padha hoga jab aapne scalar and vector quantities ki hain. Okay, nahi padha to bhi yaad kar lena humne. Work done is equal to force into distance. So small work done hai, isliye main dw se denote karungi. Very small change is there. Okay, force ka humne likha hai p into a. kitna distance move ki hai? A very small distance, that is dl. D signifies small changes. ये मैंने आपको पहले भी बताया था. Okay. Now one thing you have to remember, the sign conventions that I told you yesterday, कि हमने sign conventions जो हैं वो as it is learn करने हैं. And whenever we are going to do the work done during the expansion process, that work done is negative. So here I'll be applying a negative sign. So your work done during the expansion is minus PADL. Is that clear? अब a into dl क्या बनेगा बेटा? Suppose area meter square into meter कर देंगे तो that will be meter cube. ठीक
ठीक है, तो डैट सिग्निफाइज द वॉल्यूम, राइट, डैट सिग्निफाइज द वॉल्यूम. सो कैन आई राइट इट लाइक दिस, पी डब्ल्यू इज इक्वल टू माइनस पी इंटू डी वी, स्मॉल चेंज इन द वॉल्यूम, ओके, राइट. हाँ जी बेटा, इज दिस क्लियर? ओके, नाउ वी हैव टू डू द टोटल वर्क डन. हमने ये देखना है कि इसने कितना टोटल वर्क डन किया है, हमने स्मॉल वर्क डन नहीं देखना है. सो व्हेन एवर वी आर गोइंग टू डू द टोटल वर्क डन, वी विल बी इंटीग्रेटिंग दिस. इंटीग्रेशन और डिफ्रेंसिएशन एक दूसरे को कैंसल आउट कर देती, दिस इज द साइन ऑफ इंटीग्रेशन. क्योंकि आप नॉन मेडिकल के हो तो ये नॉन मेडिकल वाले बच्चे करते हैं वैसे मैथ्स में, ओके. दिस इज इंटीग्रेशन साइन, और डी का मतलब हम यहाँ पे डिफ्रेंसिएशन बताते हैं, और इंटीग्रेशन और डिफ्रेंसिएशन एक दूसरे के ऑपोजिट होते हैं, तो ये दोनों एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देते हैं, ओके. तो यहाँ पर डी और ये इंटीग्रेशन एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे, यू विल बी गेटिंग ओनली डब्ल्यू हियर, ओके. इंटीग्रेट करने के लिए हमें कुछ लिमिट्स चाहिए होती हैं, वी नीड सम लिमिट्स इन ऑर्डर टू डू द इंटीग्रेशन, ओके. तो यहाँ पर स्मॉल चेंज हम किसका देख रहे हैं, एक्चुअली वी आर सीइंग द स्मॉल चेंज ऑफ वी, ओके. तो हमने डी वी को इंटीग्रेट करना है, क्योंकि ये वाली क्वांटिटी जो है वो मुझे चाहिए, ओके. सो आई विल बी इंटीग्रेटिंग इट फ्रॉम द लिमिट्स ऑफ वी वन टू वी टू. तो जब आप इसको इंटीग्रेट करोगे, वट यू विल गेट, ऊपर वाली जो आपकी लिमिट होती है हम वो पहले लिखते हैं, एंड देन माइनस का साइन लगा के नीचे वाली. ये रूल्स हैं, ये आपने एज इट इज लर्न कर लेने हैं बेटा, ओके. पहले v2 लिखा जाएगा, देन देयर विल बी अ माइनस साइन, एंड देन v1, ओके. v2 माइनस v1, कैन आई राइट इट लाइक दिस, डेल्टा v. सो दिस इज द वर्क डन ड्यूरिंग द एक्सपेंशन प्रोसेस, राइट. तो गैस आपकी आपकी जो गैस है वो कितना एक्सपेंड हुई है और कितना काम किया उसने, दैट इज p डेल्टा v. And same if you want to find out for the contraction process, this is work done for the expansion. Similarly, work done for the contraction will be P delta V. Here you will not be using the minus sign. Okay, so expansion ke liye minus aayega, contraction ke liye plus aayega. Is this clear? And this expansion and contraction, they are irreversible. Hum inko reverse nahi kar sakte. They are the irreversible expansion and contraction of the ideal gas. Okay? Is this clear? Now next is, इसी में ही आता है. The second part is work done in the isothermal. And reversible expansion of a gas. Again, we will be taking an ideal gas that is actually the isothermal conditions pe hai pe. Okay? So isothermal conditions pe hai. So we will be employing the same formula jo humne abhi use kiya hai. From the limits V1 to V2 and PdV. Okay? For the ideal gas equation, we will be substituting PV is equal to nRT. कर सकते हैं क्योंकि ideal gas है, that we follow the ideal gas equation. तो यहाँ से हमने P की value निकाल लेनी है, nRT by V. Okay, so let's substitute this value of P here in the first equation. So you will get, इसमें से जो constant चीजें होती हैं वो हमने बाहर लिख देनी होती हैं already. N is constant, R is constant, T is constant. So N, R, T अंदर नहीं जाएगा, ठीक है? That will be out. और integration लगा के from V1 to V2, there is dV और नीचे हमने लिख दिया है V. Is this clear? Is this clear? बेटा बता दो, क्योंकि ये सारा mathematical चीजें हैं. अगर आप non-medical के होते तो आप easily समझ जाते हैं, okay? राइट, यहां तक क्लियर हो गया. अब हम आगे करते हैं.
नाउ दिस इंटीग्रेशन के अंदर 1/v dv, ठीक है, इंटीग्रेशन के अंदर 1/v dv इट एक्चुअली सिंबलाइज लॉग, जिसको हम ln लिखते हैं, ओके okay? और अगर आपने दूसरा लॉग लिखना है तो यू विल बी यूजिंग 2.303, ओके, तो दिस विल सिंबलाइज लॉग बिटवीन द लिमिट्स v2 to v1, ओके, राइट। तो अब मैं उस चीज को ऐसे लिख सकती हूं, सी W is equal to nRT as it is मैंने रखा। अब क्योंकि मैंने log introduce करना है, okay? I have to introduce log also। तो जो number है उसको आगे लिख लेते हैं पहले, -2.303 nRT, okay? Now log between the limits v2 by v1, minus है तो minus को आप ऐसे divide में लिख सकते हो easily, okay? Now we have to change this equation since we are talking about the isothermal conditions. तो हम इसको V की बजाय P की फॉर्म में लिखेंगे, क्योंकि isothermal conditions के अकॉर्डिंग हम क्या करते हैं, हम प्रेशर और टेम्परेचर दोनों कॉन्स्टेंट रखते हैं, ओके। नाउ अकॉर्डिंग टू बॉयल्स लॉ, V इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू 1/P, ओके। तो कैन आई राइट द इक्वेशन लाइक दिस? अब पहले V2 ऊपर था, ठीक है, तो अब मैं P1 ऊपर लिखूंगी, क्योंकि ये वो था तो रेसिप्रोकल ऑफ ईच अदर, तो P1/P2 आ जाएगा। और अगर आपने इसको चाहते हो कि V2 ऊपर आए, तो जस्ट सिंपली रिमूव दिस माइनस साइन, तो 2.303 nRT log P2/P1, ओके। सो दीज आर द एक्सप्रेशंस फॉर द आइसोथर्मल कंडीशंस, राइट, तो हमने ये याद रखनी है। नाउ व्हाट आर द एसआई यूनिट्स ऑफ वर्क एंड एनर्जी? बेटा पढ़े होंगे आपने, व्हाट आर द एसआई यूनिट्स ऑफ वर्क एंड एनर्जी? जाउल एंड किलो जाउल्स। एंड हाउ मेनी जाउल्स? दे फॉर्म कैलोरीज। कितने कैलोरीज कितने जाउल्स के इक्वल होती है बेटा? How many calories equal to joules? One calorie कितने joules होंगी बेटा? That is 4.184 joules. Okay? तो हमने ये relations याद रखने हैं। Ergs में भी आपने ये relation याद रखना है, 10^7 ergs. Okay? One joule is 10^7 ergs, and one calorie is 4.184 joules. ओके, तो ये आपको कन्वर्जन्स के लिए यूज कर सकते हो। नाउ दिस इज द वर्क डन, लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वांटिटी। नाउ द नेक्स्ट वन इज द इंटरनल एनर्जी। एंड यू आर वेरी मच फेमिलियर विद दिस कंसेप्ट ऑफ इंटरनल एनर्जी। इंटरनल मीन्स विद इन, ठीक है, तो जो पार्टिकल की एनर्जी है हम उसको क्या कहते हैं? इंटरनल एनर्जी, राइट। एंड द इंटरनल एनर्जी ऑफ एनी सब्सटेंस वो डिपेंड करेगी ऑन द कंडीशंस एंड नेचर। सब्सटेंस कैसी है और सब्सटेंस किस कंडीशंस में पड़ी हुई है, ऑफ टेम्परेचर एंड प्रेशर, ओके। सो ऑल दीज थिंग्स दे विल बी अफेक्टिंग द इंटरनल एनर्जी, बिकॉज इंटरनल एनर्जी जो है वो हर एक सब्सटेंस की कांस्टेंट होती है एट डिफरेंट डिफरेंट टेम्परेचर्स। ये नहीं है कि डिफरेंट डिफरेंट टेम्परेचर्स पे, या आप ये कहो कि हर एक टेम्परेचर की एक डिफरेंट और एक स्पेसिफिक इंटरनल एनर्जी होती है। अगर आप वाटर की ही बात करो तो 280 एंड 300 पे उसकी जो इंटरनल एनर्जीज होंगी वो डिफरेंट डिफरेंट होंगी। नाउ व्हाई दिस? बिकॉज इंटरनल एनर्जी जो है किसी भी पार्टिकल की जो एनर्जी है, ओके, either you can symbolize it with the E or U, dono use kar sakte hain hum, okay, that is actually the sum of rotational energy. Particles rotate bhi kar sakte hain, particles vibrate karte hain, haan ji, theek hai beta,
रोटेटरी मोशन हो जाता है, वाइब्रेटरी मोशन हो जाता है, जो इलेक्ट्रॉन्स है उनका मोशन है, न्यूट्रॉन्स है या न्यूक्लियस है, ओके, तो न्यूक्लियर एनर्जी होती है उनकी, बॉन्ड एनर्जी, राइट, केमिकल बॉन्ड की जो एनर्जी होती है, सो ऑल दीज एनर्जीज दे एक्चुअली फॉर्म द इंटरनल एनर्जी. अब नाउ इट इज वेरी डिफिकल्ट टू मेजर ऑल दीज, ओके. अब मैं साइमल्टेनियसली या एक एक करके ये सारी एनर्जीज जो है वो कैलकुलेट करूंगी, राइट, एंड देर आर चांसेस दैट दे विल नॉट बी एग्जैक्ट वन. होता है ना ऐसे कि हमें एग्जैक्ट जो है वो वैल्यूज नहीं मिलेंगी, क्योंकि हर एक मोशन जो है वो उसको आपने कैलकुलेट करना है, दैट विल बी वेरी डिफिकल्ट टास्क, ओके, राइट. यहां तक क्लियर हुआ बेटा? इज दिस क्लियर? So the internal energy, it is not possible to exactly measure the internal energy of any substance. तो हम उसका change देख लेते हैं, slight change DC. तो slight change in energy that will be equal to the energy of the products, और उसमें से हमने जो reactants की energy है, internal energy है, उसको minus करते हैं. Okay? So this, it is going to give you the change in the internal energy. हम small changes देखते हैं. Okay, now it will depend on the energy of the product and the reactant. अगर तो product की energy ज्यादा है तो delta U जो है वो positive आ जाएगी. अगर reactant की energy ज्यादा है तो delta U जो है वो क्या आ जाएगी? Negative आ जाएगी. Okay, clear? Or the problem, it can be solved either by keeping the reaction at constant temperature and pressure. क्योंकि मैंने अभी बोला कि इंटरनल एनर्जी जो है वो इन दोनों का फंक्शन है, टेम्परेचर और प्रेशर का, एंड इट डिपेंड्स ऑन द नेचर ऑफ द सब्सटेंस, कैसी सब्सटेंस आप ले रहे हो. तो अगर ये कंडीशंस उसको अफेक्ट कर रही हैं, तो हम क्या कर सकते हैं? हम इन दोनों कंडीशंस को कॉन्स्टेंट कर देते हैं. टेम्परेचर और प्रेशर अगर आप दोनों को कॉन्स्टेंट कर दोगे, ओके, सो हेयर द इंटरनल एनर्जी ऑफ द सिस्टम इट विल बी जीरो, द चेंज इन द इंटरनल एनर्जी विल बी जीरो, ओके. The change in the internal energy of the system will be zero. This is how we can measure the internal energy of the system. Okay. Now one thing more, जब मैं मैंने अभी अभी आपको यहाँ पे बताया है कि if the reactants are having the more energy, इसका मतलब क्या है कि जो reaction है या energy जो है वो कैसे है, evolve हो रही है या absorb हो रही है, reaction is either exothermic or reaction is either endothermic. Who will tell? अगर रिएक्टेंट्स के पास ज्यादा एनर्जी है तो दैट मींस रेस्ट एनर्जी वो लिबरेट करेंगे या एब्जॉर्ब करेंगे, तो रिएक्शन आपकी एंडो बनेगी कि एक्सो बनेगी? हाँ जी, टेल मी क्विकली, इफ द रिएक्टेंट इज हैविंग मोर एनर्जी, वेरी गुड, सो द रिएक्शन विल बी एक्सोथर्मिक इन नेचर, यानी कि हीट एनर्जी जो है वो इवॉल्व होगी. ओके, सो हमने याद रखना है, अगर डेल्टा यू नेगेटिव है तो दैट मींस द रिएक्शन इज एक्सोथर्मिक इन नेचर, एंड इफ इट इज पॉजिटिव देन दैट मींस द रिएक्शन विल बी एंडोथर्मिक इन नेचर. ओके, नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट थिंग इज दैट द इंटरनल एनर्जी इज अ स्टेट फंक्शन. तो कल मैंने आपको स्टेट फंक्शंस बताए थे. स्टेट फंक्शंस क्या होते हैं? दैट only depend on the state of the substance. वो substance कैसे state जो है वो उसने कैसे attain की है, उसके path पे depend नहीं करते. Okay, so that's why internal energy will be having some definite value. And that is extensive property. It will depend on the size or the mass of that matter. ठीक है, उस पर depend करेगी. Right? Is this clear? हाँ जी, clear हो गया बेटा. So अगर आप conditions of temperature and conditions of volume को fix रखते हो, okay? तो उस point पे जो आपकी internal energy है, that will not change. Okay? Now from here, क्योंकि हमने इंटरनल एनर्जी का कंसेप्ट कर लिया है, ओके, वी आर गोइंग टू डू द लॉज ऑफ थर्मोडायनेमिक्स, एंड दैट आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट.
okay, so we will be starting with the zeroth law of thermodynamics. Zeroth law, very very simple. अगर A C का friend है, B भी C का friend है, okay? So this I am going to give you just an example, right? अगर A जो है वो C का friend है और B भी जो है वो C का friend है, तो naturally A और B भी आपस में friends होंगे और they must be knowing each other, okay? So this is the zeroth law of thermodynamics. ये क्या कहता है कि अगर दो सिस्टम सेपरेटली आइसोथर्मल कंडीशंस में हैं, ओके, सी यहां पर क्या है, दे आर रिप्रेजेंटिंग द आइसोथर्मल कंडीशंस, और यू कैन से दे आर शोइंग द थर्मल इक्विलिब्रियम. तो हम ये कह रहे हैं कि अगर ए जो है वो थर्मल इक्विलिब्रियम में है with any of the substance C. Similarly, B भी जो है, it is in thermal equilibrium with some another substance C. So this is possible कि A और B जो है, वो आपस में भी इसमें होंगे, they should be in the thermal equilibrium. Is this clear? हाँ जी, clear हुआ बेटा? तो अगर A C एक दूसरे के साथ थर्मल इक्विलिब्रियम में है, सिमिलरली B और C एक दूसरे के साथ थर्मल इक्विलिब्रियम में है, तो A एंड B दे विल आल्सो बी इन द थर्मल इक्विलिब्रियम विद ईच अदर. दिस इज द जीरोथ लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स. इज दिस क्लियर बेटा? राइट, चलिए, नाउ कमिंग टू द फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स. नाउ द फर्स्ट लॉ इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ओके, एंड दिस फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स इट एक्चुअली रिप्रेजेंट्स द कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी. ये लॉ क्या रिप्रेजेंट करता है? कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी. एंड आप स्टार्टिंग से ये लॉ जो है वो पढ़ के आते हो. Energy can't be created or destroyed in any of the reaction, but it can be converted from one form to the another form. Padha hai aapne ye ninth mein bhi, law of conservation of mass and energy. Haan ji, padhi hai na? Yes. Right. Second statement kya hai iski? Ki jo sum total hai. They all are the statement for the first law, जिसमें हमने यही कहना है कि energy जो है वो conserved है. Sum total of energy of this universe is constant. पूरे universe की जितनी भी energies हैं, उनका जब आप sum कर दोगे, okay? The sum total of the energies of this whole universe is constant. That also represents the first law of thermodynamics. तो कोई भी केमिकल और फिजिकल चेंज हो, जितनी भी एनर्जी है वो कांस्टेंट रहेगी फॉर द सिस्टम एंड द सराउंडिंग्स. यूनिवर्स से मतलब हमारा क्या है? यहाँ पे सिस्टम एंड सराउंडिंग से, ओके. एंड यू मस्ट बी रिमेम्बरिंग आइंस्टाइन मास एनर्जी रिलेशनशिप, ई इज इक्वल टू एम सी स्क्वायर, ओके. तो अगर दिस इज द थर्ड डेफिनेशन ऑफ कि इफ योर एनर्जी इट डिसअपीयर्स, किसी भी एक रिएक्शन में अगर सर्टेन क्वांटिटी ऑफ एनर्जी जो है वो डिसअपीयर हो जाती है, तो उतनी ही इक्विवेलेंट अमाउंट ऑफ एनर्जी इट विल अपीयर इन द फॉर्म ऑफ मास, या किसी और फॉर्म में रीअपीयर हो जाए, ओके. सो अकॉर्डिंग टू मास एनर्जी इक्विवेलेंस रिलेशनशिप, वी कैन कन्वर्ट द मास एंड एनर्जी, ओके. एंड कॉरेस्पॉन्डिंग, अगर एक फॉर्म में एनर्जी डिसअपीयर हो गई है, तो वो दूसरी फॉर्म में अपीयर हो जाएगी. क्लियर? Now the fourth statement. तो first वाली तो मैंने आपको बता ही दी है, वो तो आपके tips पे होगी ही, right? कि energy neither be created nor be destroyed, but can be converted from one form to the another form, right? Now the fourth equation or the fourth statement of this law, and that is very very important. कहते हैं कि कोई भी हम ऐसी machine construct नहीं कर सकते जो बिना energy के काम करे.
इट इज इम्पॉसिबल टू कंस्ट्रक्ट अ परपेचुअल मोशन मशीन ओके दैट डजंट कंज्यूम एनर्जी. अगर हम बिल्कुल सिंपल टर्म्स में अपनी ही बात करें तो वी आर ऑल्सो लाइक आवर बॉडी इज ऑल्सो लाइक अ मशीन दैट वर्क्स कॉन्टिन्यूसली. अगर आप उसको फूड नहीं दोगे तो वो वर्क नहीं करेगी. सो सेम इज द केस हियर. ठीक है, तो यहाँ पर हम यही कह रहे हैं कि कोई भी मशीन है उसको आपको ऑयलिंग या इन केस ऑफ एनीथिंग डीजल पेट्रोल दे ऑल आर द फॉर्म्स ऑफ एनर्जी दैट यू आर प्रोवाइडिंग टू द मशीन. राइट, द मशीन इट विल वर्क ओनली इफ यू आर प्रोवाइडिंग इट अ सर्टेन अमाउंट ऑफ एनर्जी एंड इट इज नॉट पॉसिबल कि आपकी जो मशीन है वो बिना एनर्जी के काम करे. Okay, so this is your the last definition of this law. It is impossible to construct a perpetual motion machine, the machine that could perform any work without consuming any energy. Okay, so har ek mein energy jo hai wo consume hogi and it will be reappearing in some another form. To har form mein hum yahi keh rahe hain ki energy jo hai wo dusri forms mein jayegi ya energy jo hai wo hamesha constant rahegi. Is this clear? हाँ जी बेटा, इज दिस क्लियर? सो दीज फोर आर द डेफिनेशंस ऑफ द फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स. सो यू कैन राइट एनी वन ऑफ द डेफिनेशन. नाउ कमिंग टू इट्स मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन. सपोज हमारे पास एक सिस्टम है द मैथमेटिकल फॉर्म ऑफ फर्स्ट लॉ. तो फर्स्ट लॉ को हम मैथमेटिकल फॉर्म में कैसे रिप्रेजेंट करेंगे? सपोज आई एम हैविंग अ सिस्टम that is actually having an internal energy U1. अब उस सिस्टम ने सपोज क्यू अमाउंट ऑफ एनर्जी ली. अब बोला ना मैंने कि ऐसा कोई भी सिस्टम नहीं है जो बिना एनर्जी के काम करेगा. ओके, सपोज उसने क्यू अमाउंट ऑफ एनर्जी ली और डब्ल्यू अमाउंट ऑफ वर्क जो था वो परफॉर्म किया. ओके, सो एनी सिस्टम U1, इट टेक्स सम एनर्जी, हीट एनर्जी क्यू एंड इट परफॉर्म सम वर्क. राइट, and after that its internal energy will change into U2. okay, right, so internal energy jo hai wo jab uski final internal energy aayegi that will be equal to jo uske paas apni thi pehle plus jo usne heat assume ki consume ki aur jitna usne work done kiya. right, so this is the final internal energy. can I write it like this? So U2 minus U1, it will be representing the change in internal energy. So the change in internal energy is equal to Q plus W. So what we are saying here, the change in the internal energy of the system, it will be equal to the heat energy that has been absorbed by the system plus work done on the system. Kitna us system ke upar kaam kiya gaya. Okay, is this clear? If there is work done by the system, अगर सिस्टम ने काम किया ओके तो ये वर्क डन जो है वो नेगेटिव हो जाएगा. तो कल मैंने आपको वर्क के साइन कन्वेंशन बताए थे हीट एनर्जी के अकॉर्डिंग. राइट, इज दिस क्लियर बेटा? इज दिस क्लियर? तो अगर आपने वर्क नहीं लिखना है, इफ यू डोंट वांट टू राइट द वर्क, वी कैन एक्सप्रेस दिस इक्वेशन लाइक दिस आल्सो. वर्क डन इन द केस ऑफ एक्सपेंशन एंड कॉन्ट्रैक्शन, सो वी कैन राइट इट लाइक पी डेल्टा वी आल्सो. ओके, नाउ वन थिंग मोर. मैंने आपको कल बताया था द क्यू इज नॉट अ स्टेट फंक्शन. W, कल मैंने आपको पोटेंशियल एनर्जी की एग्जांपल दी थी जिसमें मैंने आपको वर्क डन बताया था कि जो पर्सन है अगर वो स्टेयर से जा रहा है और जो पर्सन है जो लिफ्ट से जा रहा है ओके दे बोथ विल बी हैविंग डिफरेंट वर्क डन. राइट, सो दैट मींस वर्क भी जो है वो पाथ पे डिपेंड करेगा. सो दैट इज ऑल्सो नॉट अ स्टेट फंक्शन. तो ना ही क्यू स्टेट फंक्शन है ना ही डब्ल्यू स्टेट फंक्शन है. बट Here the internal energy, the change in the internal energy that we have written, you know the internal energy is a state function. तो जब आप इन दोनों चीजों को combine कर देते हो तो जो आपकी
इंटरनल एनर्जी है, दैट इज एक्चुअली द सम ऑफ क्यू प्लस डब्ल्यू, दैट आर नॉट द स्टेट फंक्शन, बट ऑन कंबाइनिंग देम द डेल्टा यू इट बिकम्स अ स्टेट फंक्शन. ओके, जब इन दोनों को आप कंबाइन कर दोगे उसके बाद जो आपकी इंटरनल एनर्जी है दैट विल नॉट डिपेंड ऑन द पाथ फॉलोड बाय द सब्सटेंस. ओके, चलिए, रेस्ट वी विल कंटिन्यू टुमारो.